हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सभी। आई होप कि सभी ठीक ही होंगे। तो मेन इंपॉर्टेंट जानकारी देने के लिए आया था मैं आपको। अभी हमारा मैच होना था इंग्लैंड के साथ, ठीक है। तो वहाँ पे हो रही है अभी बारिश। बारिश की वजह से अभी जो ग्राउंड है वहाँ पे कवर हैं, तो इसकी वजह से मैच शुरू नहीं हो सका है। और अगर आपको मैच देखना है तो आप फेसबुक पे रवि चौहान सर के पेज पे आप जो हमारा मैच है इंग्लैंड के साथ वो लाइव देख सकते हैं। उन्होंने अभी अभी अपडेट दी थी फेसबुक पे, अपनी फेसबुक पेज पे, रवि चौहान सर के पेज पे। उन्होंने ये बोला है कि वहाँ के टाइम के हिसाब से 1 बजे तक अंपायर सर ने बोला है वहाँ पे मैच शुरू होने की संभावना है। तो इसी अपडेट के साथ मैं विदा लेता हूँ आपसे, मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग RS दिव्यांग क्रिकेट।